Assalamualaikum viewers, welcome to the Country School Walton Branch YouTube channel. Before starting the video, please subscribe to my channel and press the like button. Now let's start the video. Today our topic is the sound of O as in fork. ये पार्ट 2 है. इससे पहले हम एक और वीडियो बना चुके थे जिसमें O साउंड एज डबल U एंड AU था, और आज है AUGH OUGH. We are using these words and we will make sound O. Taught, caught, naughty, daughter. Taught का मतलब पढ़ाना, past tense में यूज़ हो रहा है. caught भी past tense में यूज़ हो रहा है. naughty शरारती, daughter बेटी. OUGH words में भी O का साउंड आ रहा है. broad, bought, thought, sought. इसमें भी हमने O का साउंड यूज़ किया है. इसी तरह अब हम करेंगे AL में भी O का साउंड आ रहा है. फॉर एग्जाम्पल talk, walk, chalk. अब हम AW साउंड्स में भी O का साउंड आ रहा है. फॉर एग्जाम्पल paw मतलब शेर का पंजा, saw, raw, jaw, crawl. इन सब में O का साउंड आ रहा है. नेक्स्ट ड्रॉ, क्लॉ, ड्रॉन, स्ट्रॉ, शॉल, लॉन, यॉन. आपने जब ये वर्ड्स अपने मुंह से निकाले, इनमें सब में O का साउंड आ रहा है. थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. प्लीज़ सब्सक्राइब टू माई चैनल.